तो गाइज मेरे डेली ब्लॉग में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ नेनुआ की सब्ज़ी। एकदम सादी सब्ज़ी होती है और ये बिहारी गांव के स्टाइल की ये सब्ज़ी है फ्रेंड्स। इसमें बहुत ज़्यादा ताम झाम कुछ भी नहीं होता। बस आप ऑयल गरम करें और उसमें ये लाल मिर्च, मेथी का और प्याज का फ़ौरन डाल के ये नेनुआ तुरई की सब्ज़ी को बनाएं, बस नमक हल्दी पे। बहुत टेस्टी लगती है, खाने में मीठी सी सब्ज़ी होती है और ये रोटी के साथ, पराठा के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है फ्रेंड्स खाने में।